Hi guys, this is Vineet Pandey and we're getting some messages today. So I thought let's talk on video, baat karte hain students se. This thing is not related to NetGRF preparation things, coaching things and all. I'm going to talk to you as a human being, as a citizen of India, as an aspirant, as a teacher and somewhere as ex-assistant professor, University of Delhi. We got many complaints of students, including, you know, the female students, that some of the centers were not even allowing them to go to washrooms. At some centers, they were forced to fill the form to go to the washrooms. Washroom jaane ke liye form fill karna pad raha hai. At my own center, when there was no problem in my center for washroom, but it was the worst center, one of the worst center. Full of suffocation, 300 plus students sitting in a hall, no proper ventilation, June month, you know, and this afternoon exam. They're all getting the heat wave. I myself opened my one of these buttons and I was having my hanky and cleaning my face, and I went to washroom and I cleaned my hanky and drenched it, and again I was giving myself some relaxation from that scorching heat. Why are we expecting a bright future of India when the future of India, the students, are not given the proper atmosphere to attempt the exam? I know this is something unconventional video. You are habitual of watching the video of cutoff. I made the paper, I set the paper, I give the best. So everybody talks about that, we also do, but somewhere I'm a teacher and I must talk about the other sides. We are not only concerned about exam students and admissions. Exam ho gaya, bachcha aane wala hai, jaldi se. Students are coming, offline batch ke kal, yesterday I could not even eat because families were coming on offline batch and I was supposed to meet everyone. But the concern is why the standard of UGC NET exam is degrading. Exam ka standard kyun gir raha hai? They are giving you centers 300 km away, 200 km away. My own computer got hanged. But as I was answering in a speedy way, so when my computer got hanged, I had 40 minutes left and almost I was done with my paper. So I was like, fine. I just left my computer. I was like, okay. Then after 2 minutes, I felt, let me check. I checked. It started working. Again, it got hanged. Again, it started working. But that's me. I had 40 minutes margin. So I was careless. It's okay if it's hanging. It's okay. What about the students who could not complete their papers? And they were also having these issues at my center only. 12 to 13 students raised the issue of hanging computers. Why the students who are paying you 1200 rupees for exams are being tortured in these kind of halls, shabby places, gloomy places? ये भी आपको नहीं समझ में आ रहा है कि बच्चा गर्मी से परेशान है, पानी उसको ठीक से नहीं मिल रहा है, वॉशरूम जाने नहीं दे रहे हो, वो बच्चा ऑलरेडी एग्जाम प्रेशर में है. माई ऑफलाइन बैच फीमेल स्टूडेंट्स केम टू मीट मी, दे सेड सर हमारे वाले में तो फॉर्म भरवा रहे थे. व्हाट आर यू डूइंग दिस? व्हाट काइंड ऑफ फॉर्म? सी आई एम डूइंग दिस फॉर रेस्ट ऑफ माय एग्जाम. आई वाज डूइंग दिस पूरे एग्जाम में. आई वाज डूइंग दिस पूरे एग्जाम में. फॉर थ्री ऑफ माय आवर्स इन एग्जाम आई वाज वाइपिंग माय फेस, डूइंग दिस एंड अटेम्प्टिंग द एग्जाम. इजंट इट समथिंग बैड? क्या मेरे 2 या 4 या 10 क्वेश्चन भी खराब नहीं हुए होंगे इस सिचुएशन में? What about the centers where the washrooms were not allowed? Are we becoming animal? I think animal are better than us. Janwar humse better hai. A sugar patient has to go to loo in 30 minutes. Ek sugar patient ya jiska sugar high hai. And they are not old people. In some families, being diabetic is history. Toh humme se bahut se aise log hai jo halka fulka diabetic hai. आप किसी को 3 घंटे वॉशरूम से रोक के बिठाते हो और बोलते हो नहीं जेआरएफ करो, स्क्रीन पे देखो जेआरएफ करो, गर्मी है, सांस नहीं आ रहा है,
सभी 300 प्लस स्टूडेंट सबका ब्रीदिंग अंदर अंदर घूम रहा है, यू आर फीलिंग सफोकेटिंग, किसी को हार्ट अटैक आ जाए तो, देर आर स्टूडेंट्स विद बीपी एंड देन हैविंग बीपी दे आर अटेम्प्टिंग द एग्जाम, दे आर ऑलरेडी हैविंग अ हाई बीपी एंड उसको बंद कमरे में गर्मी में फंसा दिया है. दिस इज नॉट अ स्मॉल थिंग. इफ यू आर वॉचिंग इट यू मस्ट बी थिंकिंग एग्जाम हो गया है, वी आर वरीड अबाउट कट ऑफ, वाई सर इज टॉकिंग अबाउट दैट, दैट वाई इज माई ड्यूटी. कुछ तो बोलना पड़ेगा, कोई तो बोलेगा, किसी की तो ड्यूटी है कि भैया 1200 रुपए लेते हो तुम. इन जनरल कैटेगरी इफ यू आर टेकिंग 1100 टू 1200 एंड बाय अदर्स आल्सो यू आर टेकिंग 800 700 600 यू आर टेकिंग मनी. इन अ सिनेमा हॉल यू पे 400 रुपी एंड यू सिट 3 आवर्स इन अ प्रॉपर चिलिंग एयर कंडीशन. सो व्हेन यू आर पेइंग 800 1200 के 3 घंटे एग्जाम सेंटर में ढंग से एसी नहीं हो सकते. इमेजिन 300 स्टूडेंट्स इन माई लैब. आई वॉज थिंकिंग एटलीस्ट 1 एसी. अरे 300 स्टूडेंट, 10 एसी मिनिमम चाहिए चाहिए. यू आर टेकिंग मनी फ्रॉम एवरीवन, यू आर पेइंग दोज सेंटर्स आल्सो. आधे पैसे आपने रख लिए, आधे सेंटर्स को दे दिए. एडमिट कार्ड, I don't understand why admit cards are being given 2 days prior to exam. Why can't you give them 10 days back, 15 days back? UGC authorities को लगता है कि उनके घरों में कार है तो सबके घर में कार है. UGC authorities को लगता है हमारी सैलरी 1.5 लाख 2 लाख है तो we can book a cab, तो बच्चा भी बुक करेगा. नहीं, early morning I was getting messages, my center is 300 km away, I can't go to my center, I have a 5 months baby. को इंडिया है, क्या फर्क पड़ता है? एक बच्चा फेल हो गया, एक ने एग्जाम नहीं दिया, एक को हमने एडमिट कार्ड नहीं दिया, क्या फर्क पड़ता है? 150 करोड़ लोग हैं, 150 मर भी गए तो क्या फर्क पड़ता है? हमें ये एटीट्यूड बदलना पड़ेगा, ये एटीट्यूड बदलना पड़ेगा. बनना हम अमेरिका चाहते हैं, फॉरेन कंट्रीज, वहां एक बंदे के लिए बस चल जाती है, एक आदमी के लिए जापान में ट्रेन आती है, सिर्फ एक स्टूडेंट के लिए एक स्टेशन पे ट्रेन आती है. और यहां बच्चे ने सेंटर 4 दिए अपने अगल बगल, आप दे रहे हो 300 किलोमीटर. भारत का टूरिज्म प्रमोट करना है क्या आपको? और टूरिज्म भी प्रमोट करना है तो उसको 20 दिन पहले एडमिट कार्ड दे दो. जिन स्टूडेंट्स को मेरी बात समझ में आ रही है लाइक कर देना, क्योंकि आपके हक की बात कर रहा हूं. मैं खुद सेंटर पे बैठा हूं, आपका दर्द महसूस कर सकता हूं. जाके पाओ न फटी बिवाई, सो क्या जाने पीर पर आए. तो भैया मैं तो आपके साथ बैठा था सेंटर में, मैं देखा वहां क्या हाल है. आई माई सेल्फ वॉज गेटिंग अ लॉट ऑफ अनकंफर्टेबल वाइब्स. मेरा मन नहीं था एग्जाम अटेंड करने का यार, स्वेटिंग हो रहा है, पूरे कपड़े गीले हो गए, मुंह पोछ पोछ के इरिटेट हो गया हूं. एंड देन आई एम सपोज्ड to focus on 50 questions of paper 1, 100 questions of literature, और मुझे उस पर केंद्रित करना, दिमाग फोकस करना है. यूजीसी अथॉरिटीज को बोलो अपने आकर एसी बंद कर दें और फिर 6 घंटे काम करके फोकस करके दिखाएं. बीपी पेशेंट्स नेचुरली गेट एंग्री. नॉर्मली कोई भी स्टूडेंट अगर बिना एसी बैठा हुआ है, बिना गर्मी और गर्म माहौल में बैठा है, आई एम नॉट सेइंग गरीब बच्चों को चलो एसी की आदत नहीं है, पर उन्हें गर्मी में टॉर्चर तो मत करो, पंखे दे दो, कायदे से दे दो. 3-3 घंटे आप वॉशरूम नहीं जान दे रहे हो. और आई डोंट अंडरस्टैंड क्या कौन से ऐसे जानवर सेंटर्स हैं. शेयर दिस, उन जानवर तक शेयर करो, कॉल देम जानवर, एनिमल बोल के शेयर करो. पहली बात तो तुम पढ़े लिखे नहीं. 3 आवर्स यू कैन नॉट स्टॉप एनीवन फ्रॉम गोइंग टू वॉशरूम. ह्यूमन राइट्स वायोलेशन है. एंड व्हाट अबाउट फीमेल कैंडिडेट्स. और दूसरी जगह पे फॉर्म भरवा रहे, फॉर्म भरो, मैं बताता हूं सभी चीजों को साक्षी मान के मैं बताता हूं कि मैं वॉशरूम जा रहा हूं. क्या क्या फॉर्म भरवाना है भाई, क्या फॉर्म भरवाना है? इतना ज्यादा इफ यू आर कॉन्शियस कि वॉशरूम में चीटिंग हो जाएगी, व्हाई डोंट यू सेंड समवन टू क्लीन द वॉशरूम प्रॉपरली. पुट अ फीमेल गार्ड इन द वॉशरूम, पुट अ मेल गार्ड इन द वॉशरूम. लड़कों के साथ मेल गार्ड खड़ा कर दो, फीमेल गार्ड. फॉर्म भरवाओ, टेल मी समथिंग लाइक इन 3 आवर्स इफ अ पर्सन वॉन्ट्स टू गो फॉर 4 टाइम्स. Somebody is diabetic. Somebody has taken a lot of water. किसी ने सुबह खूब पानी पी लिया, ये गर्मी में खूब पानी पी रहा है, वो 3 घंटे में 4 बार वॉशरूम जाना चाहता है, 4 बार फॉर्म भरे. या यूजीसी सो रही है, पैसा आ गया हमें क्या मतलब है, फॉर्म भर गए हमें क्या मतलब है.
ये वीडियो मैसेज मुझे पता है आपको लग रहा होगा कि बहुत से लोगों को लगेगा कि अरे यार तो उसकी तो जरूरत नहीं है, अब तो एडमिशंस पे बात करनी चाहिए, अब तो नए बैचेस पे बात करनी चाहिए। वो तो चल रहा है, वो तो हमारा बैचेज चलते रहते हैं, ऑफलाइन स्टूडेंट्स ज्वाइन कर रहे हैं, ऑनलाइन बच्चे जो है पुराने हैं वो रिन्यूअल बैचेस में आ रहे हैं वापस, वो नहीं फर्क पड़ता है। बात ये पड़ती है कि मैं इस लेवल पे पहुंच गया हूं, क्या मैं भी बात नहीं करूं इस चीजों की और क्या मैं गलत बात कर रहा हूं। आप में से एक स्टूडेंट, आप में से एक आदमी कह दे कि मैंने बात गलत की है, और ये कोई सेंसिबल बात नहीं है, ये हिंदुस्तान है, ये उन लोगों का देश है जो आवाज उठाना जानते हैं। क्रांति करना हमारे देश में कोई नई बात नहीं है, न जाने कितनी क्रांति हो चुकी है, कितने विप्लव हो चुके हैं, हमें शिक्षा क्रांति की जरूरत है। क्यों ये प्रथा बन गई है कि एडमिट कार्ड्स नहीं आएंगे लास्ट मोमेंट तक, क्यों ये प्रथा बन गई है कि कोई सेंटर्स का पता नहीं होगा, पहले 30 दिन दिए जाते थे फॉर्म भरने के लिए, 20 दिन दे रहे हैं, पहले करेक्शन विंडो 7 डेज की होती थी अब 3 दिन की हो रही है। क्या यूजीसी को समझ नहीं आता कि सभी बच्चे ऐसे परिवारों से नहीं आते कि सबके पास 1200 रुपए हो और सबके पास अपने लैपटॉप हो फॉर्म भरने के लिए, और दुनिया में दूर दूर जाने की जरूरत नहीं है। मुझे फॉर्म भरने में दिक्कत होती है, यस कंप्यूटर पे, ये रहा कंप्यूटर, ये रहा बहुत कंप्यूटर हमारे पास, मुझे भी फोटो और सिग्नेचर अगर साइज छोटा बड़ा करना हो तो मुझे नहीं आता, मुझे अपनी टेक्निकल टीम की हेल्प लेनी पड़ती है। मैं अपने नाम व एड्रेस सब भर देता हूं, लेकिन जब आता है अपलोड योर फोटोग्राफ, अपलोड योर सिग्नेचर्स, वहां पे मुझे मेरी टेक्निकल टीम की जरूरत होती है। तो क्यों नहीं इनको समझ में आता कि गांव में बच्चों को उनके पास कैफेज में जाना पड़ता होगा, साइबर कैफेज दूर होते, हर गांव में नहीं होते। मेरे अपने दादी के गांव में, नानी के गांव में, किसी के घर में कंप्यूटर नहीं है, शायद किसी के पास कोई लैपटॉप हो, साइबर कैफे को डिस्ट्रिक्ट में जाना पड़ता है। तो वो साइबर कैफे 200 रुपए दे, फिर वो 1200 रुपए लेके आए, अगर उसके घर की इनकम ही 6000 रुपए, तो जिसके घर में मंथली इनकम ही 6000 रुपए है ना, उसके लिए 1200 बहुत बड़ी बात है। उसके लिए 1200 यू नहीं कि फटाक से गूगल पे कर देगा, देयर आर सो मेनी पीपल जिनके पास ये ऑनलाइन पेमेंट भी नहीं है। तो यूजीसी क्यों अत्याचार कर रही है, या फिर यूजीसी को आदेश मिला है कि भारतीय शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद कर दो, ना किसी का एग्जाम में इंटरेस्ट रहे, ना किसी का जॉब में इंटरेस्ट रहे, कोई पकौड़ा बेचे, कोई गोलगप्पे की दुकान लगाए। और जैसे अभी दिल्ली में भी हुआ था, एक स्टूडेंट, वो एमए इंग्लिश है, उसने चाय की दुकान लगा ली। चाय की दुकान को स्टार्टअप कहना बेवकूफी है, स्टार्टअप स्टार्टअप नहीं होते, बेवकूफी है। ये आपको अच्छा लगता है थोड़े दिन कि अरे मैंने स्टार्टअप किया, चाय की दुकान लगाना भारत में बहुत पुरानी परंपरा है, बहुत पुरानी परंपरा, तो स्टार्टअप नहीं है। तो क्या हम बच्चों से चाय की दुकान लगवाएं? सच में क्या भारत के उन स्टूडेंट्स का नेट जीआरएफ के बच्चे असिस्टेंट प्रोफेसर बनेंगे? जानवरों की तरह एग्जाम हो रहा है, भेड़ बकरियों की तरह, क्या आप ये डिजर्व करते हैं? अब एक सवाल उठता है, सर करें क्या, क्या करें? सिंपल सा सवाल है, क्या करें? आपने चीज देखी होगी, एक बार हमने बहुत आवाज उठाई थी और मैं यूजीसी के दरवाजे पे पहुंच गया था प्रोटेस्ट करने, मैं, राहुल, 4-5 और लोग थे हमारे साथ, और लगभग 30-35 स्टूडेंट्स और 200 से ज्यादा पुलिस। मैंने अपने जीवन में पहली बार देखा कि 30-35 स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करने गए हैं और उसके लिए 200 से ज्यादा कांस्टेबल्स खड़े हैं, फीमेल कांस्टेबल्स, और बसें खड़ी थी और वाटर कैनन खड़ी थी, जो वाटर कैनन बस होती है, और हमें वो भरने के लिए भी थी। और मैंने पूछा भी वहां पर राहुल से, मेरे काफी अच्छे मित्र हैं शिक्षा विद, मैंने उनसे पूछा भी, मैं कहा राहुल अरेस्ट वरेस्ट करेंगे तो क्या होगा? बोला सर ये उठा के बस में भरेंगे और ले जाकर बिठा देंगे 7-8 घंटे। मैंने कहा हम तो शांति से आए हैं प्रदर्शन करने। तो बोले पुलिस का काम होता है सर, कभी भी लाठीचार्ज हो सकता है। तो हमने आवाज उठाई थी, आवाज बहुत अच्छे से उठाई थी, लेकिन जो कुछ बेचारे हमारे यूट्यूब पे और भी हैं जिनकी दुकान नहीं चलती है, उन्होंने नेगेटिव शुरू कर दिया, अरे ये तो यूट्यूब पे लाइक्स के लिए है। भैया तुम आ जाते यार, हमें जरूरत भी थी, हम तो कम लोग थे, तुम भी आ जाते लाइक्स करते। तो जब दिक्कत ये है कि अगर कोई आवाज उठा रहा है ना, तो उसको घर में ही काटा जा रहा है। इसके बीच में फिर मैंने बहुत सारे इश्यूज पे आवाज उठाना कम कर दिया था, क्योंकि सबको लग रहा था कि पढ़ाई के बजाय सर नेतागिरी कर रहे हैं। अब उन बच्चों को मैं कैसे बताऊं, मैं 3 साल दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ा चुका हूं, 9 times नेट क्वालिफाइड हूं डबल जेआरएफ के साथ, 17 states 2 GATE 4 किताबों का ऑथर हूं, मुझे नेतागिरी की जरूरत नहीं, मेरा अपना सेटल्ड करियर है, बल्कि मैं अपना करियर रिस्क में डाल रहा था। अगर वो मुझे अरेस्ट कर लेते 10 दिन के लिए तो मेरा करियर रिस्क में आ जाता। तो कहीं ना कहीं मुझे भी पता है कि ये बोलूंगा तो क्या
कहते हैं ना, बोलूंगा तो बोलेगा कि बोलता है, लेकिन फिर क्या करें, दिल नहीं मानता। दिल ये कहता है कि विनीत पांडे, एज अ स्टूडेंट तूने भी पढ़ाई की है, एज अ स्टूडेंट तुझे भी बहुत प्रॉब्लम्स हुई थी, और उस वक्त तू एक स्टूडेंट की तरह देखता था कि कोई तो बात करो हमारे लिए, कोई तो आवाज उठाओ, कोई तो वॉइस दो हमें, तो आज वो क्यों ना मैं करूं। क्या भारतीय स्टूडेंट जो एक असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहा है, जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपनी ड्यूटीज, अपना फॉर्म फिलअप, अपनी फीस पूरी देता है, वो डिजर्व करता है ऐसे कचरे जैसे सेंटर्स? क्या हिंदुस्तान, जो अपने आप को इस वक्त बहुत बड़ा देश दिखा रहा है कि हम बहुत सक्सेसफुल हैं, हमारे पास सेंटर्स नहीं एग्जाम करवाने के? मीडिया तो कभी नहीं बोलेगा, मीडिया तो आपको पता है मीडिया क्या दिखा रहा है, मीडिया आपको फर्जी हेलीकॉप्टर में उड़ते हुए एंकर दिखा रहा है तूफान में, जो कि घर से बैठ के तूफान बता रहे हैं, तो वो तो आपके सेंटर भी घर बैठ के बताएंगे। आपको अपनी आवाज उठानी पड़ेगी। गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। अगर तुम्हारे अपने हाथों में दम है तो तुम्हारे पीछे लोग खड़े होंगे। इस वीडियो को आवाज बनाओ। फेसबुक है तुम्हारे पास, इंस्टाग्राम है तुम्हारे पास, व्हाट्सएप ग्रुप्स है, फैमिली मेंबर्स के ग्रुप है, उनको बताओ, अपने फैमिली को भी बताओ, उनको बोलो कि देखो हम किस घटिया माहौल में एग्जाम देते हैं। क्योंकि मेरे दोस्तों कल को 2 नंबर से फेल हो गए ना, 2 परसेंटाइल से फेल हो गए। एक आदमी तुम्हारी बात नहीं सुनेगा कि तुम्हें किस घटिया एनवायरनमेंट में 3 घंटे फंसा के एग्जाम दिलवाए गए। सिर्फ ये कहेंगे तुम पढ़ के नहीं गए, तुम्हें तो आता ही नहीं है, तुमसे तो होगा ही नहीं, तुम तो लायक नहीं हो। उन्हें बताओ कि हम सिर्फ एग्जाम की परीक्षा नहीं देते हैं, एग्जाम अटेम्प्ट करने की भी परीक्षा होती है, और हम किस हालात में बैठते हैं। उन्हें बताना कि हमारे सर भी एग्जाम में बैठे थे, वो माहौल देखिए हम किस जंगली माहौल में हमें बिठाया जाता है, कचरे की तरह, भेड़ बकरी की तरह, और हमारी स्क्रीन्स बंद होती हैं, हैंग हो जाती हैं, किस मेंटल प्रेशर में होते हैं, हमें लास्ट मोमेंट तक पता नहीं होता कि उत्तर में सेंटर है कि दक्षिण में सेंटर है, घर से निकले कि ना निकले, टिकट बुक करें तो कहां करें। ये तुम्हारी ड्यूटी है, आवाज उठाओ। और इस वीडियो को अगर सपोर्ट करना चाहते हो तो लाइक करो। आपके लाइक से मेरी बात में लाइकिंग नहीं होगी, ये यूट्यूब की एल्गोरिदम होती है कि अगर लाइक्स हैं तो वीडियो थोड़ा ज्यादा आगे जाएगी। तो कम से कम अगर हम 10,000 लोगों तक भी एक आवाज पहुंचा दें और 10,000 लोग भी हमारे साथ एक बार मुहिम में शामिल हो, तो अगर हम कल को 10,000 ट्वीट कर देंगे ना, #PMO मोदी जी को ट्वीट करेंगे कि सर ये क्या हो रहा है, आप तो एजुकेशन में हमारी इतनी सपोर्ट करते हो, उनको सुनना पड़ेगा। अगर बचपन में कहानी पड़ी है, यूनाइटेड वी स्टैंड डिवाइडेड वी फॉल, तो ये वो कॉल है यूनाइटेड होने की। बाकी ये जंग भी आपकी है और इस जंग को जीतना भी आपको है। मैं आपके साथ हूं अपनी ड्यूटी के लिए, मेरा कर्तव्य है आपका साथ देना, मैं साथ देता रहूंगा। धन्यवाद।